टीवी के वेटरन एक्टर कमलजीत सिंह और उनकी वाइफ अनुराधा पटेल इन दिनों काफी परेशान है। उनके दोनों बेटे सिद्धार्थ और आदित्य जम्मू कश्मीर में आए फ्लड्स में फंसे हुए हैं। दोनों कुछ दिनों पहले श्रीनगर के लिए निकले थे। वहां पहुंचते ही उन्हें पता चला कि शहर में फ्लड्स आ गए हैं। बाढ़ की वजह से शहर की कम्युनिकेशन लाइंस भी डाउन हो गई थी। ऐसे में 3 दिनों तक कमलजीत अपने बेटों को कांटेक्ट नहीं कर पाए, लेकिन अब उनकी टेंशन थोड़ी कम हो गई है, क्योंकि आखिरकार उनके बेटों से बात हो गई है और बहुत जल्द मौका मिलते ही वो दोनों मुंबई वापस लौटेंगे। वी जस्ट होप कि कमलजीत के बेटों की तरह श्रीनगर के फ्लड्स में फंसे सभी लोग सेफ और सुरक्षित अपने घर वापस पहुँचे।